गाइस ये मेरी कार है, होंडा सिविक 2006 का मॉडल है। और इसमें अब दिक्कत ये आ रही है कि ये चलते चलते कर रही है मिस फायरिंग, मतलब कि बीच में ही झटके लेने लग जाती है। तो अभी मैं वही दिखाने के लिए जा रहा हूँ गैरेज में। तो चलते और देखते अभी क्या निकलता है इसमें। और गाइस मेरा ये फर्स्ट व्लॉग है, तो प्लीज़ सपोर्ट करना, लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना चैनल को। तो अब चलते और देखते हैं कितना खर्चा देती है सिविक, क्योंकि इसका मेंटेनेंस थोड़ा हेवी साइड पे ही रहता है। बट ठीक है, अभी जो भी है देखते, करते स्टार्ट और चलते। गाइस मैं स्टार्ट तो कर दिया, पर मुझे स्टार्टिंग में भी प्रॉब्लम लग रही है, थोड़ा लेट स्टार्ट हो रही है। अब फिर से मैं ऑफ करके इंजन ऑन करके देखता हूँ। हाँ, थोड़ा लेट तो स्टार्ट हो रही है, देखते चलते अभी। गाइस अभी रास्ते में हूँ मैं, और अब एकदम से सही चलने लग गई है कार। मेरे को भाई ये कारों का कुछ समझ ही नहीं आता। गाइस अभी कार की टेस्ट ड्राइव चल रही है, देखते अब क्या निकलता है इसके अंदर। गाइस अभी प्रॉब्लम तो मिल चुका है, इग्निशन कॉइल के अंदर प्रॉब्लम है। बट कितने कॉइल्स ख़राब है वो चेक कर रहे हैं अभी। खाना खा ले जाकर तू। मैकेनिक ने चेक करके प्रॉब्लम बताई है इग्निशन कॉइल के अंदर, तो अभी वही लेने के लिए जा रहा हूँ। देखते हैं, दो कॉइल ख़राब बताई है। अभी आया हूँ मैं घर पे, दोनों कॉइल चेंज करने के बाद अपना प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है। और ये इस कंपनी की कॉइल डाली है मैंने, UTDM। और ये प्राइसिंग की अगर मैं बात करूँ तो 1400 को एक पड़ी है। और ऐसे इसमें दो डली हैं। और कार का मिस फायरिंग का प्रॉब्लम अब सॉल्व हो चुका है।